दिखाऊँ तो ये भाई साहब अंदर हाथ मुँह धो रहे हैं। ये वाशरूम है तो यहाँ क्लोज बंद का कोई लोटा नहीं है, कोई गंदे वाशरूम है। एक डिब्बा है ये जो लोग जिनके पास टिकट्स नहीं होती यहाँ से ट्रैवल करते हैं। ये सीट्स होती है, ये उसको कहते हैं, के भी लगे हुए हैं सामान रखने की तरह से अंदर भाई सब चीज़ें बेचने वाले। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ ट्रेन अंदर से कैसी होती है, वॉशरूम और बाकी जो सारा एरिया वो किस तरह का होता है। वो मैं दूसरे कैमरे का ट्रेन का डिब्बा और ये वॉशरूम है तो यहाँ पे क्लोज बंद का कोई सीन नहीं है। ये वॉशरूम है इस तरह का, कोई लोटा नहीं है, कोई कुछ नहीं है, इस तरह के एक गंदे वॉशरूम है। ये इकोनॉमी का हाल है और एक जो डब्बा है ना वो दूसरे डब्बे में जाने के लिए वाला एक डिब्बा है, ये दूसरा है तो यहाँ से वहाँ उधर से आया था। यहाँ पे जो लोग जिनके पास टिकट्स नहीं होती या तो क्या कहते हैं वो टिकट्स के बगैर यहाँ ओपन टिकट जिनके पास होती है वो वाले लोग यहाँ और ये सारी सीट्स हैं आगे जाके बिल्कुल इस साइड पे बर्थ सिस्टम है और ये सारी सीटें हैं। तो इधर से ये वाला थोड़ा सा ओपन एरिया, ये वॉशरूम है, ये भी थोड़ा सा वॉशरूम अगर दिखाऊँ तो ये भाई साहब अंदर हाथ मुँह धो रहे हैं। क्या कर रहे हो? तो इसने अंदर से कुंडी भी नहीं लगाई। तो ये भाई साहब अंदर हाथ मुँह धो रहे हैं। ये कदरे बेहतर है थोड़ा सा वॉशरूम, ये सारा वॉशरूम है अंदर से। ये लाइट भी लगी है, जब किसी ने ट्रेन बनाई थी तब तो बेहतरीन थी, लेकिन अभी सहूलियत कुछ भी नहीं, यहाँ पर लोटा भी नहीं है। ये लोगों ने बोतल वगैरह रखी होती है। वॉशरूम का दरवाज़ा ऐसे बंद हो जाता है। टॉयलेट, ये ट्रेन का हाल है। ये जी हमारे साथ की रोड़ी जाने वाले मुसाफिर, ये एक बर्थ, दूसरी बर्थ, तीसरी बर्थ और ये एक बर्थ। इस साइड में जो है ना 6 बर्थें होती हैं और ये इस साइड में जो है होती हैं ये सीट्स होती हैं, ये उसको कहते हैं ओपन सीट। पंखे भी लगे हुए हैं सामान रखने की जगह। तो इस तरह से अंदर से इस तरह की होती है ट्रेन। और ये लाइट्स थी, ये वाली लाइट्स तो ऑन ही नहीं हुई ना। तो यहाँ से जी यहाँ पे आप बैठ के कुछ ना कुछ खा भी सकते हैं और यहाँ से विंडो से कुछ देख सकते हैं। और यहाँ से आवाम ये देखें, ये वो आवाम है सारा रात जो है ना सारी रात नेकियाँ बांटते रहे हैं, फिर बंदे कलेक्ट करते हैं। आप खुद जब नींद आई तो सो रहे हैं। तो ये हमारी जो 3, अगर तो आपने ओपन एक सीट लेनी है ना, सिर्फ ये वाली सीट होगी इस तरफ। अगर आपने बर्थ भी लेनी है तो ये बर्थ और सीट होती है, आप यहाँ पर सो भी सकते हैं। सिर्फ किराए का 100 का फ़र्क होता है, 100 या 200 का फ़र्क होता है। पंखे शंखे भी लगे हुए हैं। तो मैं थोड़ा सा आगे जाके भी दिखाता हूँ दूसरी साइड। भाई सब चीज़ें बेचने वाले। तो ये थोड़ा सा ओपन एरिया आ गया। ये फिर लहदा से एक डिब्बा, ये ट्रेन का हाल है। एक ये वॉशरूम मैं नज़र आ रहा हूँ आप लोगों को। ये सारी इंडोर ट्रेन होती है, इस तरह की ट्रेन होती है। तो आप लोगों को आइडिया भी हो गया होगा हालत। कराकरम ट्रेन की ये हालत है। इंडोर पाकिस्तान रेलवे कैरेज फैक्ट्री इस्लामाबाद 2000 आई थिंक ये बनी है 20 में, लेकिन इन्होंने यहाँ से 21 किया हुआ है इसको। तो ये तब बनी थी ये ट्रेन। ये भाई सब चीज़ें बेच रहे हैं इसके अंदर। और यहाँ से अगर आप
ऑन है और ये एक डिब्बा है, दूसरा डिब्बा दूसरी साइड पे ब्रेक ये वाली है। और आगे जाके यूट्यूब फैमिली, ये था ट्रेन का इंडोर रिव्यू जो आप लोगों को मैंने दिखाना था। मैंने किया ट्रैवल, तो मैंने सोचा आप लोगों को थोड़ा सा इसके बारे में जब जैसे कोई पुल आता है ना नहर का, दरिया का, तो उसके ऊपर से जब ट्रेन गुजरती है तो काफ़ी ज़्यादा शोर होता है। तो ये था जी ओवरव्यू आप लोगों को मैंने दिखाई कि ट्रेन अंदर से होती कैसी है। इस तरह की पाकिस्तानी ट्रेन इकॉनमी का ये हाल है। तकरीबन कराकरम जो ट्रेन है ना वो बड़ी बेहतरीन ट्रेन है, लेकिन बड़ी बेहतरीन ट्रेन का ये हाल है। तो आप लोग आइडिया करेंगे पाकिस्तान की जो बाकी ट्रेन है करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और शोर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो मैं यहाँ पे वीडियो को करने लगा हूँ। बात अपना बहुत सारा क्या रखिएगा, तो यार